देखो यार, ये तो तय है कि जिद्दी बहुत है, हार तो कभी नहीं मानने वाले। लोगों ने कमजोर समझ के बहुत बार चाहा कि हमें तोड़ जाए। बहुत लोग इसलिए भी छोड़ गए कि क्या पता इसके बाद हम आगे बढ़ ही ना पाए। लेकिन हमारी परवरिश ना फूलों के बीच नहीं हुई, हमें कांटों के बीच पाला गया। मुश्किलों से लड़ना बचपन से सिखाया गया, इसीलिए अब कोई फर्क नहीं पड़ता यार। हम बस इतना जानते हैं कि हमें लड़ना है और जीतना है।